दोस्तों आज हमारे पास ये टीवी आया था 32 इंची पैनल। इसमें क्या था, सिर्फ हमारे 12 वोल्ट बन रहे थे और कोई भी वोल्टेज नहीं होने, ना तो DC टू DC वन वर्क कर रही थी और ना ही हमारी पेयर ऐसी वर्क कर रही थी। तो हमने क्या किया, हमने चेक की वोल्टेज, तो ना तो हमारे पेयर की वोल्टेज निकाल रही थी, ना DC टू DC पे सिर्फ 12 वोल्ट इनपुट आ रही थी। तो हमने क्या किया, उसकी ऐसे चेंज की जी, ऐसे हम चेंज कर चुके इसकी ऑलरेडी। ये सर हमने चेंज की, हमने चेक किया, हमारे सारे वोल्टेज फिर आ चुके हैं, VH वगैरह VGL वगैरह सारे आ चुके हैं। और हमने देखा कि हमारी पिक्चर भी आप देख सकते हो आ रही है। तो दोस्तों आप इस तरह से देख सकते हो कि अगर वोल्टेज टैली करके कहाँ दिक्कत है उस हिसाब से आप अपना रिपेयरिंग कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी तो उसके लिए धन्यवाद।